हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माई वीडियो इन चैनल गाइज। सिंपली आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, यदि आप कोई भी वीडियो देखते हैं ठीक है, जैसे हमारे यूट्यूब पे वीडियो आ गई ठीक, कोई सा भी यूट्यूब पे हम कोई सी वीडियो निकाल के देखते हैं ठीक है, तो उस पर साउंड नहीं आता गाइज ठीक है। जैसे कि देखिए मैं ये देख लेता हूँ ठीक है गाइज, तो इस पर आपको साउंड नहीं आ रहा हुआ ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करेंगे कि आपको कोई सी वीडियो पे वॉइस नहीं आ रही है, यानी कि आवाज़ नहीं आ रही है। अब इंस्टाग्राम रील्स भी देखते हैं अगर, तो आपको वहाँ पर भी आपको कोई साउंड देखने को नहीं मिलता है ठीक है। देखिए हम इस पर रील्स देखते हैं तो इस पर कोई भी साउंड देखने को नहीं मिलता है ठीक है। तो सिंपली आप क्या करेंगे ठीक है, देखिए जो हमारे MI यूजर है ठीक है, वो सिंपली आपको रहते बैठे सभी फ़ोन में सिस्टम देखने को मिल जाता है। तो आप ये चिंता ना करेंगे, मेरा MI का डिवाइस है, मेरा सैमसंग का कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें ठीक है। सिंपली आपको करना क्या है, देखिए आज सबसे पहले तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर देना ठीक है, साथ साथ बेल आइकन में प्रेस कर देना कि जिससे कि आपको मेरी वीडियो नोटिफिकेशन आपको टाइम मिलती रहे। तो चलिए गाइस, सब ये तो हमारे फ़ायदे की बात हुई, चलिए आते हैं अब आपके फ़ायदे की बात पे गाइस ठीक है। सिंपली आपको करना क्या है, सेटिंग के ऑप्शन को खोलना है इस तरीके से गाइस ठीक है। जैसे सेटिंग के ऑप्शन आप खोलेंगे तो आपको डालना सिस्टम गाइस ठीक है। यहाँ पे जो सिस्टम जैसे आप डालेंगे गाइस ठीक है, यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर निकल के आ जाता है गाइस ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सिस्टम लॉन्चर निकल के आ जाएगा ठीक है। यहाँ पे देखिए सिस्टम ऐप अपडेटर निकल के आता है, सिस्टम लॉन्चर निकल के आता है ठीक है। जैसे आप यहाँ पे डालेंगे तो यहाँ अपडेटर आ गया ठीक है। यहाँ पे देखिए गाइस एक सिस्टम लॉन्चर भी आता है, यहाँ पे नहीं आपका नहीं मिल रहा तो गाइस आप बैक आ सकते हैं। यहाँ पे आप ऐप्स पे जाएंगे ठीक है, यहाँ ऐप्स से यहाँ मैनेज ऐप पे जाना कुछ इस तरीके से आपका ठीक है। मैनेज ऐप पे नीचे आएंगे आप, यहाँ से स्क्रॉल डाउन करते हुए ठीक है। यहाँ पे आपको सिस्टम लॉन्चर नाम से एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है ठीक है। देखिए सिस्टम लॉन्चर को इस तरीके से ठीक है। जैसे ही आपको ये देखने मिल जाएगा गाइस, आप समझ जाइए कि आप वीडियो में बिल्कुल सही जा रहे हैं, बिल्कुल सही ऑप्शन में निकल के आएंगे ठीक है। सिंपली आपको इसको करना क्या है, यहाँ पे क्लियर डाटा कर दीजिए इसके गाइस ठीक है। जितना इसका क्लियर डाटा सब इसका क्लियर डाटा कर दीजिए गाइस ठीक है। फिर से इसका एक बार फोर्स स्टॉप कर देंगे ठीक है। जैसे आप इसका फोर्स स्टॉप कर देंगे, आप बैक जाएंगे ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको स्क्रीन निकल के आएंगे तो आपको यहाँ देखिए बिल्कुल नई एक सेटिंग आपको देखने को मिल जाती है ठीक है। सिस्टम लॉन्चर जो है हर चीज़ को यहाँ अपडेट कर देता है ठीक है। देखिए यहाँ नए नए फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे यहाँ का ठीक है। और सिंपली आप अपना यूट्यूब खोल लीजिएगा इस तरीके से, आप देखिए आपको यहाँ साउंड और सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है। आप देख सकते हैं आप इजीली यहाँ पे आपको साउंड और सब देखने को मिल जाता है ठीक है। आईफोन का ये वाला केक है भाई, साफ साफ लग रहा है। इस तरीके से आप अपने वीडियो में साउंड ला सकते हैं ठीक है। आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर चैनल पर पहली बार आए तो गाइस सब्सक्राइब तो बनता है गाइस। तो गाइस आज की वीडियो इतना ही, मिलते हैं आपको अगली वीडियो, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें, जय हिंद, जय भारत गाइस।